जय श्री राम। बालकांड दुआ नंबर 4। उदासीन हर मीत हित सुनत जरय कलरीत सिय राम जान पान जुग जोर जन बिनती करय सप्री दिलकन सिय रामचंद्र पद गुरु शरणम शंकर हरि ओम। जय जय श्री राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवनय मंगल हारी द्रवौ सुदशरथ जय बिहारी। सिय राम जय राम, जय जय राम, सिय राम जय राम, जय जय राम। दुष्टों की यही रीत है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिस कीन निहोरा तिन निज और न लाओ भोरा। बायस पलि अति अनुरागा हो निराम से कबहू की कागा। मैं अपनी ओर से विनती की है परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंधु संत असज्जन चरना दुख प्रद उभय बीच कछु भरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि मिलत एक दुख दारुण देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना उपजा एक संग जग माही। जलज जोक जिम गुण बिल गाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु जनक एक जग जल दिया गाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श सुख देता है किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भल अनभल निज निज कर तूति लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सर साधु गरल अनल कलमल सर व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई जो जय भाव नेक तेई हो सोई। सिया राम जय राम, जय जय राम, सिया राम जय राम, जय जय राम। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलाई पैल है लहई नीच ही नीच। सिय राम सुधा सराही अमृता गरल सराही अमीच। सिय राम भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। कल अगुन साधु गुण गाहा उभय अपार उदद अवगाहा। ते ते कछ गुण दोष बखाने संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले उपोच सब विधि उपजाए गण गुण दोष वेद बिल गाये। कह वेद इतिहास पुराना विद प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंचू और नीचू अमीय सुजीवन माहुर मीचू। माया
माया ब्रह्म जीव जगदीशा लक्ष्य लक्ष्य रंक अवनीशा काशी मगसुर सरक्रम नासा मरुमारव महिदेव गवासा सरग नरक अनुराग विरागा निगमागम गुण दोष विभागा सिया राम जय जय राम सिया राम जय जय राम। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात साधु असाधु सुजाति कुजाति दानव देवता ऊंच नीच अमृत विष सुजीवन सुंदर जीवन मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर संपत्ति दरिद्रता रंक राजा काशी मगध गंगा करमनाशा मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई स्वर्ग नरक अनुराग वैराग ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में है। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोष में विश्व कीन करतार सिया राम संत हंस गुण गहई पर हरे बार विकार सिया राम। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब दे विधाता तब तज दोष गुण मनोराता काल स्वभाव कर्म बरियाई भले प्रकृति बस चुकई भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधार हर जन जिम लेहि दल दुख दोष विमल जसु देहि कलव करें बल पाए सुसंगु मिटे न मलिन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लख सुवेश जग वंचक जेऊ बेस प्रताप पूजिय तेऊ उगरय अंत न होए निवाहु काल नैम जिम रावण राहु। जो वेशधारी ठग हैं उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। कियो कुवेश साधु सन्मानु जिम जग जामवंत हनुमानु हान कुसंग सुसंगत लाहु लोको वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़े रज पवन प्रसंगा कीचय मिलय नीच जल संगा साधु असाधु सदन सुख सारी सुमरिय राम दे गनगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगत कारिक होई लिखिय पुराण मंज मस सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता होय जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर प्राण लिखने के काम में आता है और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। सुमिर पवन सुत पावन नामु अपने बस कर राखेउ रामु। सिया राम जय राम सिया राम जय जय राम। गृह भेषज जल पवन पट पाय कुजोग सुजोग सिया राम होय कुवस्तु सुवस्तु जग लखय सुलक्षण लोग सिया राम। गृह औषधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाख दुहु नाम भेद विद कीन सिया राम। ससिसो सक पोषक समुझे जग जस अपजस दीन सिया राम।
महीने के 2 पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को श्रेयस और दूसरे को अपयश दे दिया। जड़ चेतन जग जीव जत सकल राम में जान, सिया राम बंधु सबके पद कमल सदा जोर जुग पान, सिया राम। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सबको राम में जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व, सिया राम बंधव किन्नर रजनी चर, कृपा करो अब सर्व, सिया राम। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जात जीव जल थल नभवासी, सिया राम मैं सब जग जानी करव प्रणाम जोर जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज, अंडज, उपदज, जरायुज जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए सारे संसार सारे जगत को श्री सीता राम में जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। ध्यान कृपा कर किंकर मोहु, सब मिल करो छाड़ चल चोहु, निज बुध बल भरोस मोह नाही, ताते विनय करो सब पाही। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चेहु रघुपति गुण गाहा, लघुमत मोर चरित अवगाहा, सूझ न एकौ अंग पाऊ, मनमत रंक मनोरथ राहु। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करता हूँ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मत अति नीच ऊंच रुच आछी, चय अमिय जग जुरय न छाछी, क्षमय सज्जन मोर डिटाई, सुन है बाल वचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कह तो तरवाता, सुनय मुदित मन पित और माता, हंसय कूर कुटिल कुविचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात उन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। निज कवित्व कही लाग न नीका, सरस हो अथवा अति फीका, जे पर भनत सुनत हर साही, ते वर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। जग बहु नर सर सर सम भाई, जे निज बाड़ बढ़े जल पाई, सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देख पूर विद बाढ़ जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक ही बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। सुमिर पवन सुत पावन नामु, अपने बस कर राघव रामु, सिया राम जय जय राम, सिया राम जय जय राम। भाव छोट अभिलाष बड़, करऊँ एक विश्वास, सिया राम पे है सुख सुन सुजन सब, खल कर है उपहास, लखन सिया रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मेरा भाग्य छोटा है
और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सुख सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। कल पर हास होए हित मोरा, काक गहै कल कंठ कठोरा, हंसहि बक दादुर चातक ही, हंसहि मलन खल बिमल बत कही। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौए तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीह को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कवित रसिक न राम पद नेहु, तिन कौ सुखद हास रसेहु, भाषा बनित भोर मत मोरी, हंसवे जोग हंसे नहीं कोरी। जो न तो कविता के रसिक है और न जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भूली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है, हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। प्रभु पद प्रीत न सामुजनी की, तिन्ह कथा सुन लागई फीकी, हरे हर पद रत मत न कुतर की, तिन्ह कहूँ मधुर कथा रघुवर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि हर में भेद का ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जिय जाने, सुन है सुजन सराय सुवानी, कवि न हऊ नई बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। सज्जनगण, इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। आकर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना, भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता की भांति भांति गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोर, सत्य कहूँ लिख कागद कोर, सिया राम जय राम जय जय राम, सिया राम जय राम जय जय राम। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं कोरे काज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। सुमिर पवन सुत पावन नामू, अपने बस कर राखेउ रामू, सिया राम जय राम जय जय राम, सिया राम जय राम जय जय राम। बनित मोर सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक, सिया राम सो विचार सुन है सुमित, जिनके विमल विवेक लखन, सिया रामचंद्र पद गुरु शरणम शंकर, हरिओम जय जय, सिया राम जय जय, हनुमान हरि की जय। मंगल भवनय मंगल हारी, द्रवौ सुदशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल बिरद संभारी, हरौ नाथ मम संकट भारी, सीता राम चरण रति मोरे, अनुदिन बड़ौ अनुग्रह तोरे, जय विघ्नाथ होय तुम मोरा, करौ सुबेग दास मैं तोरा। पवन सुखाय कठिन जग माही, जो नहीं होय तात तुम पाही, सिया राम जय जय राम, सिया राम जय जय राम।